जब कभी भी खांसी, ज़ुकाम, बुखार सताए, तुरंत बनाइए ये मैजिकल हर्बल इम्यूनिटी बूस्टर चाय। इस हर्बल टी को बनाने के लिए आप अपने किचन में ही मौजूद स्पाइसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए पानी उबालेंगे, उसमें डालेंगे लौंग, काली मिर्च, तेज पत्ता, फूल चक्री, जिसको स्टार एनीस भी कहते हैं। इसके अलावा नटमेग, जायफल, इसको ग्रेट करके डाल लेंगे। साथ ही में डालेंगे सूखा हुआ पुदीना, हरी इलायची, अजवाइन डालकर इन सब स्पाइसेस के साथ अच्छे से खौला लेंगे। इन सब स्पाइसेस की मेडिसिनल वैल्यू होती है। टेस्ट के लिए मैंने इसमें ग्रीन टी लीव्स का भी इस्तेमाल किया है, आप नींबू के जूस का भी यूज़ कर सकते हैं।